पितरों की तस्वीरें लगाने से न सिर्फ घर में सुख समृद्धि आती है, बल्कि घर के लोगों को उनका आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। इसी वजह से कुछ लोग अपने पूर्वजों की तस्वीरें घर के लिविंग रूम में रखते हैं, तो कुछ लोग अपने बेडरूम या मंदिर के पास रखते हैं। परंतु क्या ऐसा करना सही है? ऐसा करके कहीं आप खुद को और अपने परिवार को किसी मुसीबत में तो नहीं डाल रहे? क्या ऐसा करने से मृत आत्मा का भी लगाव अपने घर से बना रहता है? ज्योतिष विज्ञान और शास्त्रों के अनुसार मृत व्यक्तियों की फोटो किस दिशा में, किस स्थान पर लगानी चाहिए, आइए इस वीडियो में आगे जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल वैदिक ज्ञान संगम में। आपसे अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में जय श्री नारायण लिखकर परमात्मा को अपना आभार व्यक्त करें। घर में किसी मृत परिजन की तस्वीर लगाने के विषय में कई धर्म ग्रंथों में मतभेद मिलते हैं। कुछ का कहना है कि घर में मृत बुजुर्गों का आशीर्वाद पाने के लिए उनकी तस्वीर रखना अच्छा होता है। कुछ धर्मों के अनुसार अगर घर में मृत व्यक्ति की तस्वीर रखी जाए तो इससे परिवार पर दुर्भाग्य आता है। घर पर मृत परिजन की तस्वीर लगाना इस बात पर निर्भर करता है कि आपका मृतक के साथ रिश्ता कैसा था। यदि मृत रिश्तेदार आपके माता पिता हैं तो उनके संबंध आपके साथ अच्छे ही रहे होंगे। ऐसे में अगर आप उनकी तस्वीर अपने घर में लगाते हैं, अच्छे बुरे समय में उन्हें याद करते हैं और उन्हें प्रणाम करते हैं, तो ऐसा करना बिल्कुल गलत नहीं है, बल्कि ऐसा करके आप उनका आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं और एक तरह से उनसे जुड़े रह सकते हैं। दोस्तों, आपको जान के हैरानी होगी कि हम अपने पूर्वजों के आशीर्वाद से ही आगे बढ़ते हैं और वे हमें भविष्य में आने वाले खतरों से भी सावधान करते हैं। यहाँ तक कि कभी कभी हमारे पूर्वज सपने में आकर आने वाले खतरे का संकेत और उससे बचने का उपाय भी बताते हैं। ये तो थे तस्वीर रखने के कुछ अच्छे प्रभाव, लेकिन मृत व्यक्तियों की तस्वीर घर में लगाने के कुछ बुरे प्रभाव भी होते हैं और इसलिए